हाय हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। ये आप देख सकते हो कि मैं नया 4K स्पोर्ट्स अल्ट्रा HD DV कैमरा लिया हूँ। आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे इस चलो। और गाइस ये आप देख सकते हो ये कैमरे का बॉक्स, और ये मैंने लिया था 4000 पे। ये देखो गाइस, और ये चलो गाइस इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। और इससे फर्स्ट हमको दिया एक चार्जर, और इसमें बहुत आइटम्स है, ये आप देख सकते हो। इसमें टोटली इतने आइटम आए हैं, और ये आप देख सकते हो ये कैमरा। और चलो अब इसको ऑन करते हैं, देखते हैं। पहले बॉक्स से निकालेंगे। ये देखो गाइस, और अभी इसको ऑन करेंगे। ये देखो गाइस, ऑन हो चुका है। और ये देखो गाइस, ये 4K अल्ट्रा HD वाईफाई वाला कैमरा है। और इस वाले सेट पे भी आपको 2 बटन दिया है, और इधर ऊपर एक बटन। और ये देखो ये के मोड है ऑन और ऑफ के लिए। और ये इसके वाटर प्रूफ कैसे है, और बाद में हम लोग चेक करें कि वाटर प्रूफ है या नहीं करके भी। और अब इसको ऑफ करके इस पे डालें, इस साइड में रख देंगे। इसमें टोटल 16 आइटम है गैस, ये आप देख सकते हो। और अभी चलो गैस इसका वाटर प्रूफ चेकिंग करेंगे अभी जाके। और तो बस अभी आप देख सकते हो, मैं थोड़ा पानी लेके आ चुका हूँ। अभी सिर्फ केस डालूंगा, देखेंगे वाटर प्रूफ है या नहीं है करके। देखें कि केस के अंदर पानी नहीं गया तो वाटर प्रूफ होगा। चलो इस लोग डाल दिए। और अभी इसमें बबल्स तो आ रहे हैं, पता नहीं अंदर पानी गया है या नहीं। एक बार वो भी चेक करेंगे गाइस। और गाइस अभी चलो इसको निकालेंगे पानी के बाहर। और गाइस अभी आप देख सकते हो मैं इधर कपड़ा रख चुका हूँ। पहले इस पर मैं थोड़ा सा हाथ इस पर अभी मैं थोड़ा हाथ पोंछ के उधर फ़ोन साइड में स्टिक पे लगा के आपको वीडियो स्टार्ट करूँगा गाइस। और गाइस अभी मैं भी हाथ पोंछ चुका हूँ। अभी रुको गाइस, इसको पोंछ के अंदर एक बार पानी क्या है कई साइड देखेंगे गाइस। अभी तो इसको मैं क्लीन से पोंछ लिया हूँ, और इसको अंदर से एक बार देखेंगे। आपके सामने खोल के दिखा दूँगा कि ये कहीं सही करके। और ये देखो, और ये लॉक तो ओपन हो चुका है, इधर ऊपर से थोड़ा पानी है बस। और अभी इसको खोला मैं, और ये आप देखो गाइस, ये आप देख सकते हो अंदर थोड़ा भी पानी नहीं गया गाइस। इधर बटनों के पास में भी नहीं है, आप देख सकते हो। ये देखो गाइस, अंदर थोड़ा सा भी पानी नहीं है। इधर से भी आप देख सकते हो, इधर नीचे ऊपर चारों तरफ। और ये लेंस के पास, इधर बटनों के पास में भी नहीं है गाइस।
ये केस वाटर प्रूफ है गैस। और गैस अभी ये देख सकते हो, ये आके आपको रिमूवेबल रहेगा और इसका एक पार्ट आपको इधर एक्स्ट्रा भी ये दे के रहेंगे। बाई चांस से नीचे वाली स्टिक कुछ टूट जाएगी या फिर ये ऊपर ये लॉक टूटेगा तो ये आपको एक्स्ट्रा एक स्टिक दे के रहेंगे। ये आके आपको ये इधर आप ये देख सकते हो, इधर जो नीचे है इधर ऐसे पुश करना है, ऐसे सीधा रख के ऐसे पुश करते बैठ गया ऐसे इधर। और ऐसे ये करके ये आप जब बिठाते हो तो ये ऐसे देख के क्लीन से ऐसे ये करके ऐसे बिठाना है। ऐसे देखो क्लीन से बैठ चुका है। जो कोई भी अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना ऐसे। और आपको एक इसका वीडियो क्वालिटी भी दिखाऊंगा आपको। ये देखो ये ऑन हो चुका है और एक इसके ऊपर एक ये निकाल देंगे। और ये देखो इस लेंस पे भी है स्टिकर था, ये भी निकल गया है। और अभी आप देख सकते हो इसे, ये देखो ये वाईफाई का है। और ये देखो इस वीडियो क्वालिटी है ये। एक मिनट आपको इसमें एक बार वीडियो पकड़ के दिखाऊंगा मैं भी अभी। और गाइस अभी आप देख सकते हो कैमरा ऑन है, पहले इसको ऑफ कर देंगे। इस पे आके मेमोरी कार्ड डालेंगे सीधे, ये मेमोरी कार्ड। और आपको इधर ये चार्जिंग का पोर्ट और ये इधर ही दे वो देखो भाई आपको दिख रहा है ये इधर चार्जिंग का पोर्ट। और माइक पे आप बिठाना हो तो इधर से बिठा सकते हो। और ये आप मुझे कमेंट करो आपको चाहिए तो सेटअप के लिए कैसे सेटअप करना है करके, मैं आपको उसका भी एक शॉर्ट वीडियो बना के आपको डाल दूंगा इस मेरे चैनल पे। और गैस अभी आप देख सकते हो अभी ये इसके अंदर बैठ चुका है। और अभी चलो इसको ऑन करेंगे। और ये देखो गैस ये, और अभी आपको इधर ये साइन दिखाई दे रहा होगा, एक मिनट ये देखो गैस आपको दिखाई दे रहा होगा इधर नीचे पे ये वाला, इसका मतलब है आपके इस पे SD कार्ड फिट हो चुका है। और इधर ये भी देखो 4K 30 FPS पे वीडियो शूट होगा। माइक का आपको ऑपरेट करना तो ये जो आपको साइड बटन दिखा है ना, ऊपर वाला बटन दबाने से ये देखो माइक, एक मिनट ये देखो माइक ऑन हो गया और ये माइक ऑफ होगा इधर से। और अभी चलो ये देखो इस हो गया माइक ऑफ। मेरा अभी ये वीडियो स्टार्ट हो चुका है। आपको रुको दिखाओ, ये देखो गाइस मैं भी इससे शूट कर रहा हूँ, आपको दिखाई दे रहा होगा ये देखो। आपको ये वाला आप ये देख सकते हो इस मैं भी इस पे शूट कर रहा हूँ, आपको ये वाला क्लिप भी मैं डाल के दे दूँगा। मैं नॉर्मली मेरे वीडियो पे आपको डालूँगा, आप देख लेना। ये देखो अभी मैं आपको ये वाली वीडियो आके बाहर से एक पर वीडियो बना के आपको दिखाऊंगा रुको। और कैसे अभी आप देख सकते हो मैं बाहर आ चुका हूँ और अभी आपको दिख रहा होगा ये देखो गाइस इस पे भी वीडियो शूट हो रहा है। इधर थोड़ा अंधेरा है ना गाइस, इसीलिए आपको डे टाइम में एक बार आपको इसके एक वीडियो डे की भी एक वीडियो इस पर आपको डाल के दे दूँगा, वो भी आप देख लेना है इस, ठीक है ना। और गाइस अभी चलो ये देखो ये आप कैमरा देख सकते हो। अभी इसको इसका
इसको ऑफ कर देंगे। आपको इधर गुड बाय लिखा आएगा गाइस। और अभी SD कार्ड निकाल के ये देखो इधर पे ये बॉक्स, इसके अंदर अभी इसको हेलमेट पे कैसे बिठाना है आपको मैं वो भी दिखा दूंगा। ये इस पे आ जाएगा ऐसे, और ये ऐसे हो जाके ये आप देख सकते हो गाइस, ये ऐसा रहता है। इसके अंदर ऐसा जाके ये ऐसा क्लोज करके ये आपको इधर ऐसा लॉक हो जाएगा। ये आप देख सकते हो, ये आप इधर देख सकते हो गाइस, ये ऐसे इधर लॉक हो जाएगा। तो जब आपको ये ऐसे खींच के ऐसे फिर ऊपर को खींच देना है, ये लॉक ओपन हो जाएगा। और ऐसे नीचे से ये लास्ट तक ऐसा प्रेस करके ऐसे क्लोज करने से बंद हो जाएगा। ये देखो, और ये देखो गाइस। अभी इसको आपको हेलमेट पे दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हो, ये मेरा हेलमेट है, आप देखो। और अभी ये देखो इस कैमरा, इस पे जो एक्सटर्नल फिटिंग आपको एक एक पे फिट होके भी आता है, एक एक पे नहीं आता है। आप ये ऐसे वाला होगा, देख लेना, ऐसे में आता है, इसके साथ ही कैमरे के साथ ही आता है। और ये आपको ये वाला भी आपको मैं लिंक दे दूंगा। हेलमेट को लाइक वीडियोस के लिए यूज़ होता है। ये देखो, ये वीडियोस के लिए यूज़ होता है। इसको आके ये देखो, ये नेट जो रहता है ये ऐसे रखना है इस पे। ये आप देख सकते, ये ऐसे फिट हो जाएगा। और ये आप ऐसे करते हुए आपके मर्जी कैसे, या आपको इधर भी आप एडजस्टमेंट कर सकते हो कैमरे पे। और ये इधर बिठा देने के बाद आप इधर से भी एडजस्टमेंट कर ले सकते हो। ये देखो गाइस, इधर ऐसे बिठाया हूँ। और अभी इसको ये जो स्क्रू था ना, इसके साथ जैसे मिला के इसे टाइट कर देना है। ये देखो ऐसे आप देख सकते हो, ये आप देख सकते हो गाइस। और गाइस ये आप देख सकते हो, और ये फिट हो चुका है गाइस हेलमेट पे। और अभी ये देखो गाइस, आज से ये देखो। और अभी तक भी जो कोई भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना, शेयर कर देना गाइस। और ये आप देख सकते हो, ये देखो इतने सारे प्रोडक्ट्स आए हुए इसके साथ पे। ये हैंड के लिए लाइक बेल्ट टाइप में होगा, आप इधर हैंड पे पहन सकते हो। और ये एक्स्ट्रा होल्डर से और फिटिंग से ये देखो, ये आके गाड़ी के है, इसके ऊपर लगाने के लिए भी हो जाएगा आपको। वेल्डिंग पाइप जो रहता है उस पर। और ये देखो ये इसे में भी आता है, और ये भी है। और ये देखो ये दो स्टिकर और एक ये है। और चलो गाइस, आज के लिए बस इतना ही है। और जो कोई लाइक नहीं किया, लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।